जब भी आप एसी विंडो एसी सर्विस करवाएं तो ये जो ऊपर वाला कवर है उसको खोल के सर्विस कराएं। इधर है बता रहे हैं, तो खोलने से क्या होता है ऊपर का कॉइल आपका क्लियर दिखने लगता है। ठीक है, ऐसे अच्छा से सर्विस होगा आपका पूरा में। ऊपर से ऐसे बंद में सर्विस होता है तो ये अंदर का कॉइल अच्छे से साफ़ नहीं हो पाता है। तो जब भी सर्विस कराएं ये चदरा ऊपर का निकलवा दें और सर्विस कराएं।